हाय व्यूअर्स। मैं भी मेरा मशीन बहुत स्लो चल रहा है, तो इसको एसएसडी इंस्टॉल करेंगे क्योंकि मेरा हार्ड डिस्क 500 GB का है। तो इसमें आपका एसएसडी इंस्टॉल करेंगे 256 GB। तो चलिए इंस्टॉल करते हैं। आप लोग देखिए इस वीडियो को। ये देखिए, ये है मेरा एसएसडी। ये है आपका एसएसडी 256 GB का। तो चलिए हम एसएसडी मशीन में इंस्टॉल करते हैं। ये रहा हमारा मशीन को पहले ऑफ कर देते हैं, फिर एसएसडी इंस्टॉल करते हैं। और सबसे आसान तरीक़ा से हम एसएसडी इंस्टॉल करेंगे। इसको फॉर्मेट भी कोई ओएस भी नहीं इसमें डालेंगे, इसमें क्लोनिंग करेंगे। तो आप लोग देखिए कैसे क्लोनिंग करते हैं हम लोग। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। मशीन को निकाल लेते हैं। तो मैं मशीन निकाल चुका हूँ। आप लोग देख सकते हैं कि मेरा मशीन का हालत कैसे है। और मैं इसमें एसएसडी इंस्टॉल करूँगा। मेरे पास साटा केबल नहीं है, और पावर साटा केबल और साटा केबल तो ये डीवीडी में लगा हुआ था, इसलिए डीवीडी वाला निकाल के हम इसमें एसएसडी लगाएंगे। तो चलिए हम एसएसडी इंस्टॉल कर दिए हैं। आप लोग देख सकते हैं कि कैसे लगा दिए हैं। एक साटा केबल और साटा पावर केबल से लगा दिए हैं, और इसको अच्छी तरह से कोई जगह में सेट कर देंगे। इधर मैं ऐसे ही रख देता हूँ क्योंकि ये मेरा पर्सनल है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपका कोई प्रॉब्लम होगा तो इधर 2 स्क्रू लगा सकते हैं आप। तो मैं ऐसे ही रख देता हूँ। तो चलिए इसको बंद कर देते हैं। चलिए हम मशीन अभी सेट कर दिए है। आप चलते हैं, मशीन को ऑन कर देते हैं। मशीन ऑन हो गया बिल्कुल। अब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरा जितना सारे वीडियो अपलोड होगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। ना स्लो है मशीन। चलिए अब मशीन तो आ गया है। इसके बाद क्या करना है आपको गूगल क्रोम जो है उसको ओपन कर लेना है। कोई भी ब्राउज़र आप ओपन कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इधर गूगल खुल गया है, इसमें गूगल। उसके बाद ये देख सकते हैं आप, मैक्रियम रिफ्लेक्ट 7, इसको इंटर कर दीजिए। और जब फर्स्ट पेज आएगा मैक्रियम सॉफ्टवेयर रिफ्लेक्ट फ्री एडिशन, उसको क्लिक करिए। उसके बाद ये जो है आपका, देख सकते हैं आप, अच्छे से देख लीजिए। ये जो फ्री वर्जन हम डाउनलोड कर लेंगे इसमें।
आई नीड प्रोफेशनल फ्री लाइसेंस, कंटिन्यू। डाउनलोड हो रहा है अभी। इसको ओपन कर लेते हैं। डाउनलोड हो गया। अब इसको इंस्टॉल कर लेंगे। उसके बाद डाउनलोड हो रहा है अभी। कोई भी प्रॉब्लम हो आप हमें मैसेज करिए, हम ज़रूर हेल्प करने का चेष्टा करेंगे। इसके बाद ये आएगा तो नेक्स्ट। नेक्स्ट नेक्स्ट आप सेट नेक्स्ट। इधर आपको होम कर लेना है। इसके बाद नेक्स्ट। ये जो लिखा हुआ है आपका रजिस्ट्रेशन दिस इंस्टॉलेशन ऑफ माइक्रियम रिफ्लेक्ट, इसको उठा देना है क्योंकि हमारे पास लाइसेंस नहीं है इसलिए। नेक्स्ट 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 इंस्टॉल। तब तक हम देख लेते हैं कि हमारा SSD जो है वो डिटेक्ट किया कि नहीं। मैनेज। उसके बाद डिस्क मैनेजमेंट। ये देखिए हमारा SSD आ गया है, कोई बात नहीं। उसके बाद फिनिश करने के बाद एक देखिए ऐसा आएगा और ये आप इसको कैंसिल कर दीजिए। और ये आप देख रहे हैं 238 GB का हमारा SSD दिखा रहा है कंप्यूटर। सो चलिए करते हैं इनको क्लोनिंग। सो क्लोनिंग डिश देख लीजिए। क्लोन दिस डिस्क में क्लिक करिए। उसके बाद इधर आपका 3 ड्राइव दिखा रहा है। हमारा जैसे कि है CDE, तो हम C को क्लोनिंग करेंगे और D और E को नहीं करेंगे। तो ये जो क्लिक है राइट, इसको उठा देना है और इसको ले लेना है आपका क्लोनिंग डिस्क में। आपका सिलेक्ट डिस्क, यस। ये देखिए ये आ गया, तो ले लीजिए। अब नेक्स्ट शेड्यूल। इधर आप देख लीजिए, ये जो है हमारा 100 GB का है। हम इसको ज़्यादा करेंगे इस ड्राइव को क्लोनिंग वाला, तो हम इसको थोड़ा सा
पार्टीशन साइज बढ़ा देंगे, इसको हम कर देंगे क्योंकि मेरा तो कितना है 238, तो हम 235 कर देंगे। दो सौ 35 कर देंगे। 35 चलिए 37 कर देता हूँ। 2 GB ओके हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट उसके बाद फिनिश, उसके बाद ओके शुरू हो गया है। देख सकते हैं ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसमें, 5 से 10 मिनट लगेगा। सॉरी। चलिए तब तक वीडियो को पॉज करते हैं हम, जब हो जाएगा आपको दिखाएंगे फिर कैसे आगे बढ़ाना है इनको।